सो गाइस की हाल चाल, फाइनली बहुत दिनों के बाद आ चुके हैं नया वीडियो लेकर। आज हम आपको बताने वाले हैं डी-सोल्डरिंग कैसे करते हैं। जैसे कोई ऐसी एक कंपोनेंट हमारे किट से निकालना हो तो कैसे निकालेंगे। तो बिना किसी देरी के वीडियो को करते हैं स्टार्ट। आपसे यही अनुरोध है कि प्लीज़ इस छोटे से चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए यार। छोटा सा चैनल है, प्लीज़ सब्सक्राइब करिए एंड वीडियो चलिए वॉच करते हैं। चलिए स्टार्ट। सबसे पहले आपको बता दें, देख सकते हैं हमारे पास किट है, एक एलईडी बल्ब का किट है, जिसमें से हमें ये जो डायरेक्ट 220 वोल्ट एसी लेती है उसको हमें निकालना है, उस छोटे से एसी को निकालना है। तो वैसे में देख सकते हैं एक स्टैंड बनाया हुआ है, और इसके बाद इसमें इसको चाप देंगे। चाप देने के बाद उसमें हम थोड़ा सा पेस्ट लगाएंगे, जो होती है हमारी पेस्ट। तो उसको हम थोड़ा सा लगा देते हैं। इसमें लगाने के बाद हम इसे सोल्डरिंग आयरन की मदद से हम निकालेंगे। इसमें से सोल्डरिंग आयरन की मदद से निकालेंगे, इसमें हम इन आईसी को निकालेंगे। आपको भारतीय का रंगा यूज करना है, जो बहुत अच्छा होता है। एंड सबसे पहले दोनों तरफ से रंगे को थोड़ा ज़्यादा करके लगा देना है आपको। एंड देख सकते हैं अच्छे से निकल चुका है, एंड यहाँ पे कुछ भी नहीं हुआ है। एंड देख सकते हैं, आपको अच्छे से दिखाने की कोशिश करते हैं, बिल्कुल अच्छे से निकल चुका है। आपको अच्छे से दिखाने की कोशिश करेंगे। उस पर थोड़ा रंगा लगा, उसको थोड़ा सा साफ कर देंगे, और उस पर फिर हमें लगाना होगा तो लगा देंगे। उसको थोड़ा अच्छे से क्लीन कर लेते हैं। एक उस पर फिर लगाना होगा तो ऐसे करके आप फिर लगा सकते हैं। तो सबसे पहले इसको थोड़ा सा हम सफाई कर देंगे, आपको अच्छे से दिखाने फिर लगा कर दिखा देते हैं आपको। तो सबसे पहले आपको लगा के दिखा देते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे थोड़ा सा ऐसे करके उस पर दोनों चारों उसके कॉर्नर पे हमको थोड़ा आयरन को प्रेस करना है। उसके बाद अपने आप वो पहले जैसा फिर फिक्स हो जाएगा। जो कंपनी का रहता है वो बहुत ज़्यादा हार्ड रहता है, उसको रंगे में थोड़ा पिघलाने में टाइम लगता है, लेकिन अपने से आप लगा देंगे तो बहुत अच्छा फिक्स एंड सिक्योर हो जाएगा। ये फिर भी हम यूज कर सकते हैं। उसको थोड़ा सा पेस्ट लगा हुआ है, ब्रश की मदद से उसको अच्छे से क्लीन कर लेंगे। देख सकते हैं कितना अच्छा एंड क्लीन दिख रहा है, बिल्कुल नए की तरह, कोई भी कहीं से भी कुछ भी रेप नहीं है। एंड देख सकते हैं फ्रेश क्वालिटी। एंड आपको ये बड़ा वाला आईसी निकाल के बता दे रहे हैं, जो जिसमें बड़े थोड़े ज़्यादा लैग्स हैं। एंड इसमें भी थोड़ा सा पेस्ट लगाएंगे। तो वीडियो को तो करते हैं थोड़ा सा फास्ट। एंड सबसे पहले यहाँ पे पेस्ट दोनों में लगा लेंगे, उसको आयरन की मदद से थोड़े इसमें रंगे लगाएंगे। तो रंगे लगाने के बाद दोनों तरफ देख सकते हैं, दोनों तरफ हम रंगे लगा रहे हैं। दोनों तरफ बिल्कुल अच्छे से रंगे लगा कर उसके बाद फिर हम इसे चिमटी की मदद से निकालेंगे। तो चलिए इसको अब निकालते हैं हम। तो इसमें प्रेस करेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा इस पर सोल्डर वायर लगा के ऐसे हीट देना है हमें। आयरन से हीट देंगे उस पर तो गर्म होगी एंड हमारी आईसी निकल जाएगी। तो थोड़ा इसमें हम हीट देंगे, ऐसे चिमटी की मदद से उठाने की कोशिश करेंगे। देख सकते हैं ज़्यादा लैक्स वाला इसीलिए थोड़ा सा लेट रहा है। देख सकते हैं अभी निकल चुका है। इधर से एक और लैक्स में हमें रंगे को थोड़ा पिघलाना है। देख सकते हैं कितना अच्छे से निकल चुका है। एंड उस पर हम थोड़ा सा देख सकते हैं, आपको दिखा देते हैं कितना अच्छा एंड क्लीन निकाल दिया। इसको फिर हम नेक्स्ट में लगा सकते हैं, और यहीं पे फिर चाहें तो फिर भी लगा सकते हैं। सभी में लगेंगे एंड कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो सबसे पहले आपको हम बता दें कि अगर आप इसमें फिर से लगाना चाहेंगे तो लगा सकते हैं। उसमें थोड़े से रंगे को साफ़ कर लेते हैं हम। उसके बाद थोड़ा इसमें ब्रश को अच्छे से ब्रश से साफ़ करते हैं एंड आपको अच्छे से दिखाने की कोशिश करते हैं। देख सकते हैं कितने क्लीन एंड अच्छे से साफ़ करेंगे पहले इसे। एंड अब लगाने को आपको बताते हैं कैसे लगाया जाता है। तो जो हमारी चिमटी है उससे हम इसको पकड़ लेंगे अच्छे से। पकड़ने के बाद हम उसे यहाँ पे जो हमारी किट है वहाँ पे हम लगाएंगे। तो चलिए यहाँ पे हम रख लेते हैं। इसके बाद चारों लेग्स अच्छे से मिलाकर जितने भी लेग्स हैं उन पे थोड़े सोल्डरिंग आयरन रख के कर सकते हैं। देख सकते हैं अच्छा से हो चुका है। ज़्यादा इसमें टाइम नहीं लगता, चारों लेगों को अच्छे से सोल्डरिंग कर देना होगा। और कितना अच्छा ये प्रॉफिट हमें अलग में भी मार्केट में बेचा सकता है। एंड सबसे पहले आपको बता दें कि ये सब कंपोनेंट मैंने सभी को चेंज किया हुआ है। किसी को भी आप चेंज कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। कोई भी
किट में से आप चेंज कर सकते हैं दोस्तों। सो फ्रेंड, आपको वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब